ये दोनों वाल्व्स। तो हमारा ये बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व्स होते हैं। ये जब क्लोज होते हैं तो हमारा ये साउंड प्रोड्यूस होता है S1 साउंड, जिसे जो है लूप कहा जाता है। उसके बाद होता है S2 साउंड या सेकंड साउंड ऑफ द हार्ट। S2 साउंड, ये 1 था और ये S2 साउंड। S2 साउंड या सेकंड साउंड ऑफ द हार्ट। तो ये कब जो है हमारा प्रोड्यूस होता है हार्ट के अंदर, जब हमारा जो हमारे वेंट्रिकल्स होते हैं या वेंट्रिकल्स के अंदर जो हमारे पल्मोनरी वाल्व्स होते हैं, पल्मोनरी वाल्व्स और वाल्व और